महाशिवरात्रि के दिन जल में यह एक चीज मिलाकर अपने बेटे से यहां चढ़वा दीजिए। पूरे स्कूल में टॉपर बनता है। बेटा दोस्तों, महाशिवरात्रि के पावन अवसर पर पढ़ने वाले विद्यार्थियों को यह छोटा सा कार्य जरूर करना चाहिए। करना यह है कि ऐसे खास दिन पर तांबे का लौटा लेना है, उसमें शुद्ध जल भरना है, उसमें 1 चम्मच गाय का दूध डाल दें और मन में भगवान शिव का ध्यान करते हुए, विद्या में उन्नति की कामना करते हुए बेलपत्र के वृक्ष की जड़ में अर्पित कर दीजिए। यह बहुत शुभ होता है।